नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल में। अमरूद खाने के बहुत सारे फायदे हैं। अमरूद मस्तिष्क में ब्लड सर्कुलेशन को सही करता है और हमारी नसों को खोल देता है। और अमरूद के तो बहुत सारे फायदे हैं। ये शुगर को भी कंट्रोल रखता है। आप अगर एक अमरूद रोज खाएंगे भून करके तो आपकी खांसी इससे 3-4 दिन में ही ठीक हो जाएगी। तो मैं आपको बताती हूँ। तो देखिए, मैं आज एक खांसी के लिए इसका नुस्खा तैयार कर रही हूँ। तो देखिए, हम जला लेते हैं गैस और ये ले ली हमने एक जाली। तो हमने गैस पर ये जाली रख दिया। आपके पास कोई भी स्टैंड हो तो आप रख सकते हैं, या ना हो तो आप डायरेक्ट गैस पर भी भून सकते हैं, पर रख दें तो ज़्यादा बेटर है। तो ये देखिए, ये ले लिया है हमने अमरूद। अब इसको हम भूनेंगे। ये हमारी दादी नानी का बताया हुआ बिल्कुल परफेक्ट नुस्खा है। पुरानी से पुरानी खांसी भी इससे गायब हो जाती है। बच्चों को भी आप दे सकते हैं भून करके। तो देखिए, इसको हम अब अच्छे से हम भून लेंगे। तो दोस्तों, डायरेक्ट भूनने में तो थोड़ी सी दिक्कत आएगी, तो आप ये अमरूद को पहले एक फोग में, डायरेक्ट भूनने से हमें पलटने में दिक्कत आ रही है, इसलिए हमने इसको फोग में इसके लगा करके और आप अच्छे से भून सकते हैं। देखिए, अब हमें कोई भी दिक्कत नहीं आएगी, क्योंकि ये चिमटे से भी नहीं पलटा जा रहा है। चिमटे में पकड़ में नहीं आ रहा, क्योंकि बड़ा अमरूद है ये। तो हम इसको अच्छे से भून लेंगे। ये खांसी में बहुत ही अच्छा नुस्खा है। आप एक बार ज़रूर आजमा कर देखिएगा, क्योंकि दवाई ज़्यादा खानी अच्छी नहीं होती है। तो हम पलट करके इसको अच्छे से भून लेंगे। और इसको आप रात में भी खा सकते हैं, तब भी ये नुकसान नहीं करेगा। वैसे तो अमरूद ठंडे होते हैं। तो देखिए दोस्तों, हमारा अमरूद भून करके रेडी हो चुका है। अब मैं गैस को बंद कर देती हूँ। पहले हटा लेती हूँ, क्योंकि बंद गैस निकलती है, उससे काफ़ी नुकसान है। तो पहले आप इसको अमरूद को हटा लीजिए, फिर गैस बंद कर दीजिए। तो अभी ये थोड़ा गर्म है, इसको ठंडा होने देते हैं। अब मैं इसको छील लेती हूँ, इसका छिलका उतार लेती हूँ। बहुत ही आराम से छिलका उतर जाता है इसका, अमरूद का। वैसे तो ये गरम गरम ही खाया जाएगा तो ज़्यादा अच्छा रहता है। तो अमरूद हमारा छिल चुका है। अब हम इसको काट लेते हैं। तो ये लिया है हमने काला नमक, और इसको इसके ऊपर हम बुरक देते हैं। आप चाहें तो काली मिर्च भी डाल सकते हैं, लेकिन सिर्फ नमक, अगर काला नमक ना हो तो सेंधा नमक व्रत वाला भी डाल सकते हैं। तो देखिए, ये हमारा खांसी के लिए बहुत ही अच्छा नुस्खा है। तो ये खांसी में बहुत ज़्यादा फायदेमंद है। इससे पुरानी से पुरानी खांसी गायब हो जाती है। आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, क्योंकि मुझे भी खांसी हो रही है, तो मेरी खांसी दवाइयों से नहीं जा रही है। तो मैंने सोचा क्यों ना अपने दोस्तों के साथ में शेयर कर दूं मैं ये, क्योंकि मुझे फ़ायदा है इससे। एक अमरूद रोज़ खाइएगा। अगर आपको हमारी ये ट्रिक एंड टिप्स अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और कमेंट कीजिएगा, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो मिलती हूँ किसी नई वीडियो या ट्रिक एंड टिप्स के साथ में। तो तब तक के लिए बाय बाय एंड टेक केयर।